चलो जल्दी जल्दी कूड़ेदान में गुब्बारों को छुपा देता हूँ, नहीं तो मेरे पापा बहुत कंजूस है, इन गुब्बारों का ही रोबोट बना देंगे। अरे चिंटू बेटा, तू तो मेरे से भी चालाक निकला। अब तेरे लिए मार्केट से कुछ लेकर नहीं आऊंगा। इन गुब्बारों की मदद से एक अच्छा सा रोबोट बना देता हूँ। ये ले बना दिया। पापा के आने से पहले इन गुब्बारों को बाथरूम में छुपा देता हूँ। अरे चिंटू बेटा, ला इन गुब्बारों की मदद से एक अच्छा सा खेलने वाला कैरम बोर्ड बना देता हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आप भी अपने माता पिता से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड गाइस, मैंने कैरम बोर्ड बना दिया। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।